एक नन्ही गुड़िया ओलेना जंगल में रास्ता भटक गई। वो रोने लगी तो एक रंगीन पैर वाला प्यारा तोता अलिफाड़ता हुआ आया। तोते ने नरमी से कहा, मत रो, मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ। फिर दोनों धीरे धीरे अलिफाड़ती और चलते हुए सूरज की रोशनी में चमकते गुड़िया को इसके घर पहुंचा देते हैं। सबक: दोस्ती सबसे बड़ी मदद है। एक नन्ही गुड़िया ओलेना जंगल में रास्ता भटक गई। वो रोने लगी तो एक रंगीन पैर वाला प्यारा तोता अलिफाड़ता हुआ आया। तोते ने नरमी से कहा, मत रो, मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ। फिर दोनों धीरे धीरे अलिफाड़ती और चलते हुए सूरज की रोशनी में चमकते गुड़िया को इसके घर पहुंचा देते हैं। सबक: दोस्ती सबसे बड़ी मदद है।